जय जगन्नाथ समस्तଙ୍କୁ ମୋ ନମସ୍କାର ଓ ଜୁହାର। ଆଜି ବିଜୁ ଜନତା ଦଳର ବିଧାନସଭାର ଥର୍ଡ ଲିଷ୍ଟ ପ୍ରାର୍ଥୀ ତାଲିକା ଘୋଷଣା କରି ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କର ଆଶୀର୍ବାଦ କାମନା କରୁଛି। रेंगाली श्री सुदर्शन हरिपाल, राउरकेला श्री शारदा प्रसाद नायक, बीरन मित्रपुर श्री रोहित जोसेफ टेकी, क्योंझर श्रीमती मीना माझी, रायरंगपुर श्री रायसिन मुर्मू, बालासोर श्री स्वरूप कुमार दास, बारामती कटक श्री प्रकाश चंद्र बेहरा, सायलापुर श्री प्रशांत बेहरा, जयदेव श्री नबकिशोर मलिक। धन्यवाद, नमस्कार।